इस चैनल पर हम आपके लिए रहस्यमय और स्वास्थ्य संबंधी सभी बातें लेकर आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। बता दें कि सर्दियों के मौसम की शुरुआत हो चुकी है और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बहुत से लोगों को मौसमी बीमारी बहुत जल्दी हो जाती है, जैसे सर्दी जुकाम और खांसी। इसीलिए आज हम आपको लिए सर्दी जुकाम और खांसी को ठीक करने के लिए सबसे अचूक नुस्खा लेकर आए हैं। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले आपको काली मिर्च और अदरक को 1 कप पानी में उबाल लेना चाहिए। जब पानी आधा कप बचे तो पानी को छान कर पी ले और कुछ देर बाद थोड़ा मात्रा में गुड़ खा ले। इससे आपको सर्दी और जुकाम खांसी की समस्या बहुत ही जल्द दूर हो जाएगी। अगर आप अंग्रेजी दवाई का सहारा लेना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार आप एमेक्सोलिन फेमॉक्स जैसी एंटीबायोटिक दवा खा सकते हैं। आपके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध होगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें। किसी भी तरह की मदद अथवा सुझाव के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें।